अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप लोगों को पता है, यह हमारा दूसरा वीडियो है लीकिंग बारह के, क्योंकि इसका रेडिएटर लीक था तो हमने सोचा चलो व्यूवर्स को भी इसका इंफॉर्मेशन दे दें। रेडिएटर का लीकिंग जो है ना वो टैंकी से था। हमने इसको जो है ना जब खोला किया तो वो बिल्कुल लीक था, इसका ख़राब था रेडिएटर। तो कस्टमर का कंप्लेंट था कि चलो यार इसका रेडिएटर का रिपेयर करो। हमने बोला उसका रिपेयर नहीं हो सकता, चलो इंशाल्लाह हम कोशिश करता है इसके लिए रिपेयर कर दे। लेकिन उसने कारीगर ने हमको बता दिया कि नया रेडिएटर डाल दो। हमने फिर नया रेडिएटर लेके आया तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह सेम ही मॉडल हमने डाल दिया, बिल्कुल बराबर था, थाईलैंड वाला था। हमने बराबर किया, इसको रेडी किया, फिट किया, उसके लिए कपनी का पानी भी लेके आया और अल्हम्दुलिल्लाह अभी जो है ना हम इसको फिट कर रहे हैं। उसके बाद फिर इसको स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट होने के इंशाल्लाह लीक मीक नहीं होगा। तो कस्टमर ने हमको बता दिया कि लीक मीक नहीं है, अभी बिल्कुल बराबर है। तो तुम लोग जो है ना अपना मजदूरी बता दो। हमको मजदूरी दिया और उसको गाड़ी दिया। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और यूट्यूब को और भी आगे भेजें, शेयर करें।